सबसे पहले गले में जाता है और वहाँ वायरस को बढ़ाता है। वायरस की संख्या बढ़ने से गले और छाती में मोटा कफ जमने लगता है, जिसकी वजह से सांस के जितने भी रास्ते हैं वो बंद होने लगते हैं, जिस वजह से ऑक्सीजन अंदर नहीं पहुंच पाती है। ये मोटा कफ 3 दिनों तक गले में रहता है और इसके फेफड़ों में पहुंचने से परेशानियां शुरू हो जाती है। बाद में शरीर के अंगों जैसे लंग्स पर अटैक करता है। ये किडनी, लिवर और लंग्स को डैमेज कर सकता है। अब आपको बताते हैं कि वायरस के शरीर में घुसने के बाद क्या होता है। जैसे ही वायरस के कण बढ़ने लगते हैं तो बाहर निकलते हैं और वो गले के आसपास की कोशिकाओं को संक्रमित करते हैं। ऐसा होने से अक्सर गले में खराश और गले में सूखी खांसी शुरू होने लगती है। ये कण धीरे धीरे सांस की नलियों को धीमा करने लगते हैं। जब वायरस लंग्स में पहुंचता है तो लंग्स की थैली को डैमेज करता है और इतना ही नहीं, फेफड़ों में पानी भर जाता है, जिसकी वजह से सांस लेने में दिक्कत होती है। कुछ लोगों को सांस लेने में इतनी परेशानी होती है कि उन्हें वेंटिलेटर पर रखने की जरूरत होती है। सबसे खराब मामलों में एक्यूट रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस सिंड्रोम के रूप में जाना जाता है। इसमें लंग्स इतने अधिक तरल पदार्थ से भर जाता है कि सांस ही नहीं आती और रोगी की मौत हो जाती है। अब आपको बताते हैं कि गले में जमा कफ को आप कैसे बेअसर कर सकते हैं। अगर इस कफ को गले में ही बेअसर कर दिया जाए तो उसे लंग्स में जाने से रोका जा सकता है। इसके लिए आपको ज्यादा से ज्यादा गर्म पानी का सेवन करना होगा। आप गर्म चाय, कॉफी, गर्म पानी, हल्दी के साथ गर्म पानी जैसे चीजों का भरपूर सेवन कर सकते हैं। इसमें गले में जमा कफ पिघलकर पेट में चला जाएगा। पेट में गैस्ट्रिक जूस होता है जो उस कफ को बेअसर कर सकता है। गर्म पानी के गरारे। गले में जमा कफ को खत्म करने के लिए आप रोजाना नमक के पानी या हल्दी के पानी से गरारे कर सकते हैं। इन चीजों में एंटीसेप्टिक गुण होते हैं जो कफ को खत्म करने में मदद कर सकते हैं। इसके अलावा आप बीटाडिन से भी गरारे कर सकते हैं। इम्यूनिटी सिस्टम को करें मजबूत। कोरोना से बचने के लिए शरीर को मजबूत बनाना बेहद जरूरी है। अभी तक देखा गया है कि वायरस ऐसे लोगों को ज्यादा चपेट में ले रहा है जिनका इम्यूनिटी सिस्टम कमजोर है। इसका मतलब ये है कि ऐसे लोग जो बार बार बीमार पड़ते हैं। इसके लिए आप रोजाना विटामिन डी, अदरक, मुलेठी, दालचीनी, लहसुन, मशरूम और उन सारी तमाम चीजों का सेवन करें जो इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग बनाता है। अगर आप ये वीडियो YouTube पे देख रहे हैं तो हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें।